नमस्कार दोस्तों, पोल्ट्री इनोवेशन चैनल में एक बार फिर से स्वागत है आपका। फार्म जब बन रहा था तभी वीडियो आई थी, उसके बाद से वीडियो आ नहीं पाई है। और ये हमारा फार्म बन के तैयार है। हमारा तीसरा लॉट चल रहा है और ये हमारे बर्ड्स पड़े हुए हैं और आज ये 21 दिन के हैं और इनका वज़न 1300 ग्राम है और हमारा FCR भी लगभग 1.1 का चल रहा है। और मॉर्टिलिटी का जो रेशियो है वो 10-12 का हमारा चल रहा है। हमारे यहाँ मॉर्टिलिटी बराबर होती रहती है, मॉर्टिलिटी में कभी कमी नहीं रहती है। और ये देखिए ओवरव्यू पूरे फार्म का कुछ इस तरह से है हमारा इसी पोल्ट्री फार्म। अभी इस समय 16,000 बर्ड्स पड़े हुए हैं। ये हमारा जुलाई अगस्त का लॉट है और ये हमारा कुछ फीड रखा है। बरसात के मौसम में नमी ज़्यादा होती है, इसलिए फीड को एकदम ढक के रखा जाता है। और ये जो हमारा फीड अभी लग जाएगा वो यहाँ पे रखा हुआ है। और ये हमारा पानी का टैंक है, इसमें हमारा पानी भरा हुआ है अभी। और बाकी वीडियोज़ अब आती रहेंगी और सारी चीज़ें आपको दिखाई जाएंगी। और पैनल के साथ साथ एक हमने अपने से मीटर लगा दिया, टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी बताता है ये। और चलिए ले चलते हैं आपको अपने पैनल की तरफ। ये हमारा पैनल है और अभी हमारा 4 फ़ैन चल रहा है और रात के टाइम है। और ये देख सकते हैं ये हमारा टेम्परेचर 28.8 है और हमारा बर्ड है 20 दिन पूरा हो जाएगा, आज 21वां दिन हो जाएगा। टारगेट टेम्परेचर तो 27.1 है, लेकिन हम लोग बराबर इतना नहीं रख सकते क्योंकि दिन में थोड़ा टेम्परेचर का प्रॉब्लम हो जाता है। बाकी ये हमारे कर्मचारी हैं, ये अब रात भर अपनी ड्यूटी करेंगे और अभी ये खूब मौज कर लिए हैं। क्योंकि सबसे ज़रूरी जो है इसी पोल्ट्री फार्म में, अगर आपके पास AMF पैनल नहीं है तो जनरेटर को बार बार लाइट आने पे बंद करना पड़ता है और जाने पे चलाना पड़ता है। और ये हमारा कुछ इस तरह से यहाँ पे फेस चेंजर लगा हुआ है, इस पर लाइट और जनरेटर लिखा हुआ है। और ये कटआउट लगा है लाइन को ब्रेक करने के लिए। और अभी हमने अपना दरवाज़ा खोल रखा है ताकि फ्रेश एयर अंदर जा सके। रात का टाइम है, मौसम ठंडा है। और ये हमारा ब्रूडर है, इसको हमने निकाल के बाहर रख दिया है। ये हमारे पास कुछ एक्स्ट्रा फ़ैन है जो हम वेंटिलेशन कह लीजिए या फिर जो हमारी ह्यूमिडिटी है उसको कम करने के लिए लगा देते हैं। और ये हमारा जनरेटर है, ये हमारा एक जनरेटर है, ये टाटा का है। ये टाटा 709 का इंजन है और इसमें ये 40 किलोवाट का अल्टरनेटर लगा हुआ है। साथ में ये हमारा 65 लीटर का टैंक है। और ये हमारा किर्लोस्कर है, कंपनी फिटेड कह के दिया था, इसने दिया था, लेकिन ये इंजन जो है ये JCB का इंजन है। और इसमें ये 40 किलोवाट का किर्लोस्कर का अल्टरनेटर लगा है। 45 लीटर का टैंक है और कूलिंग पैड का टैंक आपको दिन में दिखा दूंगा। और बाकी एक ये हमारा टैंक लगा हुआ है बाहर, 1000 लीटर का है ये। यहाँ पे हम पानी स्टोर करके तब अंदर ले जाते हैं ताकि पानी में कभी बालू वगैरह रहे तो वो साफ़ पानी अंदर जाए। बाकी एक बाहर का ओवरव्यू ले लेते हैं यहाँ से, ये देख सकते हैं। बाकी दिन में वीडियो आती रहेंगी और आपको अपडेट मिलता रहेगा। बाकी फीड रूम अलग से बनाना बहुत ज़रूरी है। हमारा ये है, जैसा कि आप ये देख सकते हैं, हम IB से इंटीग्रेशन फार्मिंग कर रहे हैं और IB का ही फीड हमारा सारा रखा हुआ है। दोस्तों वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। बाकी वीडियो के माध्यम से आपको समय समय पर अपडेट देते रहेंगे। और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें अधिक से अधिक, और वीडियो को उन लोगों के साथ शेयर करें जो पोल्ट्री फार्मिंग कर रहे हैं या पोल्ट्री फार्म बनाना चाहते हैं। उनको सारी जानकारी यहाँ पर मिलती रहेगी। धन्यवाद।